डियर स्टूडेंट्स एंड वेलकम बैक टू इंग्लिश विद प्रोफेसर तबस्सुम। आज की हमारी वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फॉर ईवीएस एग्जाम। ईवीएस एग्जाम इज़ अ कंपलसरी एग्जाम फॉर इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर। ओके, इफ यू डोंट अटेंड दिस एग्जाम अलॉन्ग विद एथिक्स एग्जाम देन यू विल बी फेल्ड इन इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर। ओके, सो लेट्स सी द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सो दिस इज़ अ मॉडल पेपर आई एम शेयरिंग विद यू। Answer any 12 questions in about 80 words each. Attempt at least one question from each section. Okay, section A. Write a note on the Earth's biosphere. State any three causes of population explosion. So from every section you need to attempt one question. Okay, now section B. Name some social ills which prevent development. Write a few lines about the IT industry in Telangana. Section C. Write a few lines on plastic pollution. What are the man-made disasters? Give three examples. Section D. Write a few lines about the advantages and disadvantages of solar energy. Explain the term carbon footprint. Section E. What are some causes for the loss of biodiversity? In what ways does man seek enjoyment and aesthetic pleasure from biodiversity? Section F. What is the objective of Clean India Mission or Swachh Bharat Abhiyan? How is biomedical waste disposed? Section G. Explain the concept of a low carbon lifestyle. Which environmental issues received special attention in the Montreal Protocol 1987? Section H. Mention any four methods of sustainable agriculture. List four causes of harvest lost. Now let us see the answers for all these questions, students. So question number one, answer. Write a short note on the Earth's biosphere. So you'll be writing a short note. You can see three lines have been given. You write it down and then you also write about the importance of biosphere. Okay. See, all this you need to write. And this also. Why I'm giving you this is because your answer need to be at least, you know, worth 4 marks. So at least this much you need to write about the biosphere. Okay. Next question. Let's see the next question now. State any three causes of population explosion. So यहाँ पर तीन causes दिए गए हैं, accelerating birth rate, high fertility rate, decrease in infant mortality rate, increase in life expectancy. But इन तीनों के अलावा भी बहुत सारे reasons है और अगर आप तीन भी लिख रहे हो then you have to elaborate. Under side headings, own words में आप इन points को लिखो. Now see this one, causes of population explosion. First one, accelerating birth rate. Due to lack of awareness about the positive impact of using birth control method, there has been a steady growth in birth rate. Okay, second one, decrease in infant mortality rate. Improvement, science and technology and wide usage of drugs has reduced the infant mortality rate. Third one, increase in the life expectancy due to improved living conditions, better hygiene and sanitation habits, better nutrition, health education. Average life expectancy of human population has improved significantly. Increased immigration, it happens when a large number arrive at an already populated place with intention to reside permanently. Okay, so all these 4 points you can write. Next one, name some social ills which prevent development. सो सोशल इल्स यानी कि जो चीज़ें डेवलपमेंट को रोकती हैं, पहला है गरीबी, पॉवर्टी. सेकेंड इज़ चाइल्ड लेबर, जब बच्चों से काम करवाया जाता है. थर्ड इज़ चाइल्ड मैरिज, जब बचपन में ही बच्चों की शादी कर दी जाती है. एंड लास्ट वन इज़ इलिटरेसी, जाहिलियत, जब इंसान पढ़ता लिखता नहीं है तो उससे भी उसकी डेवलपमेंट रुकती है. सो अब ये जो 4 पॉइंट्स आपको मिल गए हैं इसको आपने इलेबरेट करना है, यानी कि ये तो सिर्फ साइड हेडिंग्स है, उसके नीचे आप अपने ओन से लिखोगे. गरीब जब लोग होते हैं तो उन्हें एजुकेशन नहीं मिलती है, प्रॉपर सैनिटेशन नहीं मिलता है, हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं होते हैं, बेसिक फैसिलिटीज़ भी उन्हें नहीं मिल पाते हैं. सेम चाइल्ड लेबर के अंडर भी, चाइल्ड मैरिज एंड इलिटरेसी के अंडर भी आप वही लिखोगे. ओके, नेक्स्ट. अब यहाँ पर सोशल इल्स जो जो है उसके बारे में आप थोड़ा लिख सकते हो कि सोशल इल्स क्या होते हैं. ओके, वेरियस टाइप्स ऑफ सोशल इल्स बोल के आप ज़्यादा सोशल इल्स भी ऐड कर सकते हो. पॉवर्टी, ड्रग्स एंड अल्कोहल अब्यूज़, रेसिज्म, करप्शन, लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. ओके, सो अदर्स ऑल्सो यू कैन राइट, यू कैन चूज फ्रॉम दिस. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, राइट अ फ्यू लाइन्स अबाउट आई टी इंडस्ट्री इन तेलंगाना. सो यहाँ पर आई टी इंडस्ट्री के बारे में लिखना है. यहाँ पर 2-3 लाइन्स ही हैं आंसर में, सो यू हैव टू ऐड अप दिस वन ऑल्सो वॉट आई एम गिविंग यू ऑन द स्क्रीन. The Indian state of Telangana. All these companies, IT companies which are present over here, Google, Facebook, Microsoft, Amazon, Apple. Okay, Madhapur पे भी है, Suburb पे, High Tech City पे है, Kokapet पे है, ये सब कुछ आपको लिखना है. Okay, first two startups कहाँ हुए थे, first 2 months. Okay, all these things you need to write about IT sector in Telangana. नेक्स्ट क्वेश्चन, राइट अ फ्यू लाइन्स ऑन प्लास्टिक पोल्यूशन. सो प्लास्टिक पोल्यूशन के बारे में तो बहुत कुछ लिख सकते हो आप.
कहाँ पर प्लास्टिक यूज़ किया जाता है, फर्नीचर्स में, कारपेट्स में, कंटेनर्स में, डायपर्स में, मोबाइल फ़ोन्स में, चाहे वो ग्लासेस हो, प्लास्टिक के आर्टिकल्स हो, स्ट्रिंग, ड्रिंक्स, स्ट्रॉज, शॉपिंग बैग्स, पैकेजिंग मटेरियल्स, बहुत कुछ है. ओके, ऑल दोज थिंग्स यू कैन ऐड अप ओवर हियर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ व्हाट आर मैन मेड डिज़ास्टर्स, गिव थ्री एग्जाम्पल्स. अब इसमें मैन मेड डिज़ास्टर्स तो मैंशन है कि यू नो रोड एक्सीडेंट्स है, रेलवे एक्सीडेंट्स है, प्लेन क्रैशेस है, फायर एक्सीडेंट्स है, लेकिन ये तो सिर्फ साइड हेडिंग्स दिए गए हैं. आप क्या करोगे, एक एक साइड हेडिंग लिखोगे और उसके अंदर आप इलैबोरेट करके लिखोगे कि फायर एक्सीडेंट्स कैसे होते हैं घर में, जब पेरेंट्स बच्चों को लेकर केयरफुल नहीं होते तब फायर एक्सीडेंट्स होते हैं, उसी तरह रेलवेज़ का, रोडवेज़ का, प्लेन क्रैशेस का, ये सारी साइड हेडिंग्स लिख कर आप आंसर को बड़ा करोगे. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, राइट अ फ्यू लाइंस अबाउट द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ सोलार एनर्जी. सो सोलार एनर्जी तो वो एनर्जी होती है जो सन से हम लोग लेते हैं और वो डे टाइम पर ही यूटिलाइज किए जा सकते हैं. ओके, सो उसके क्या एडवांटेजेस है, क्या वो किस टाइप की एनर्जी है, वो रिन्यूएबल एनर्जी है एंड उससे पोल्यूशन नहीं होता है, उसके बेनिफिट्स क्या है और डिसएडवांटेजेस क्या है, उसको सेटअप करने के लिए बहुत हाई कॉस्ट लगता है. ओके, जस्ट हैव टू मेंशन ऑल दीज थिंग्स. नेक्स्ट वन, एक्सप्लेन कार्बन फुटप्रिंट. कार्बन फुटप्रिंट, ओके, यू हैव टू राइट अबाउट इट, उसे कैलकुलेट कैसे किया जाता है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, व्हाट आर सम कॉजेज फॉर द लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी. बायोडाइवर्सिटी क्यों लॉस हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग है, पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से और अर्बनाइजेशन की वजह से. ओके, ये सारी चीज़ों की वजह से लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी हो रहा है. यू कैन एलैबोरेट दिस आंसर. ओके, नेक्स्ट वन, इन व्हाट वेज डस मैन सीक एन्जॉयमेंट एंड एस्थेटिक प्लेजर फ्रॉम बायोडाइवर्सिटी. कितना कुछ है नेचर में जो आपको प्लेजर देता है, चाहे वो माउंटेंस हो, फूल हो, पत्ते हो, बर्ड्स हो, नेचर हो, ऑल दोज थिंग्स, गार्डन्स है, जूलॉजिकल गार्डन्स, बोटानिकल गार्डन्स. ओके, ये सारी चीज़ें जो है वो एस्थेटिक वैल्यू ऐड करती हैं, यानी कि ब्यूटी ऐड करती हैं ह्यूमन लाइफ को. ऑल दोज थिंग्स यू नीड टू मैंशन. वन, वॉट इज़ द ऑब्जेक्टिव ऑफ क्लीन इंडिया मिशन और स्वच्छ भारत अभियान. ओके, यू नीड टू मेंशन द ऑब्जेक्टिव, इंडिया को क्लीन रखने के लिए, टाउन्स को, सिटीज़ को, कंस्ट्रक्शन प्लेसेस को, वॉशरूम्स को, बहुत कुछ है. ओके, यू हैव टू एलैबोरेट एंड राइट. नेक्स्ट वन, व्हाट इज़ द इम्पॉर्टेंट ऑफ स्वच्छ सर्वेक्षा इन क्लीन इंडिया मिशन. ओके, दिस इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. देन हाउ शुड बायोमेडिकल वेस्ट बी डिस्पोज्ड ऑफ, किस तरह आप बायोमेडिकल वेस्ट को डंप कर सकते हो, उससे पहले श्रेड करना है, व्हाट इज़ द टोटल प्रोसेस until disposal. Next, explain the concept of low carbon lifestyle. Low carbon lifestyle क्या होता है, आप कम चीज़ों का इस्तेमाल करते हो ताकि you know carbon dioxide levels reduce रहें. Then next, write a few initiatives that can be taken in daily life for a low carbon lifestyle. Okay, ये दोनों भी questions 9 and 10 जो हैं वो together you have to learn. Okay, whichever question is being asked you can write a big answer. Okay, next one, what is the significance of Montreal Protocol 1987? So ये जो Montreal Protocol है ये basically हमारे जो ozone layer है उसकी protection के लिए बनाया गया है, तो उस protocol के importance क्या है, you have to learn. The next one, what is sustainable agriculture? Principles क्या है sustainable agriculture के और methods क्या है जिससे हम sustainable agriculture को follow कर सकते हैं. Okay, you have to learn all these points. This is the answer. नेक्स्ट, लिस्ट एनी 4 कॉजेस ऑफ हार्वेस्ट लॉस्ट. हार्वेस्ट लॉस क्यों होता है, यानी कि जो आप प्लांट्स ग्रो करते हो उसमें लॉस क्यों आता है. ओके, प्री हार्वेस्ट लॉस्ट होता है, हार्वेस्ट लॉस्ट एक होता है और पोस्ट हार्वेस्ट लॉस्ट एक होता है, यानी कि हार्वेस्टिंग के बाद भी थोड़ा लॉस होता है, वो रीजंस आप मेंशन करोगे. ओके, सो दीज वर ऑल द आंसर्स स्टूडेंट्स, एंड दिस टाइम द एग्ज़ाम विल बी हेल्ड ऑन 6th March 2023. EVS exam will be held, but these are the important question for almost every year, because every year almost the same questions have been repeated. Okay, so learn well, all the best.